क्या आपको लगता है कि सारे पक्षी एक जैसे होते हैं? फिर से सोचो। चलो हमिंगबर्ड से शुरू करते हैं। यह इतना छोटा होता है कि हवा में मंडरा सकता है, बिल्कुल हेलीकॉप्टर की तरह। अब फ्लेमिंगो से मिलो। उनका गुलाबी रंग उनके खाने से आता है, झींगा और शैवाल। अब बर्फीले उल्लू को देखो। यह अपनी मोटी सफेद पंखों से आर्कटिक की जमा देने वाली सर्दी में भी जिंदा रहता है। क्या आपने कभी लायरबर्ड के बारे में सुना है? ये कैमरा क्लिक और कार अलार्म जैसी आवाजों की नकल कर सकता है। और मोर को मत भूलो, उसकी रंगीन पूंछ दुनिया भर में मशहूर है। और आखिर में पेंगुइन। वे उड़ नहीं सकते, लेकिन वे रॉकेट की तरह पानी में तेजी से चलते हैं। पक्षी कई शेप और रंगों में आते हैं, हर एक के अपने कमाल के ट्रिक्स होते हैं। तो अगली बार जब आप किसी पक्षी को देखें तो याद रखना, आप पंखों वाले असली सुपर हीरो को देख रहे हो सकते हैं। और भी जंगली अजूबों के लिए लाइक, शेयर और फॉलो करें।